गांव से दूर एक बड़ा जंगल था। उस जंगल में एक सुंदर सी चिड़िया गोरी थी। वह एक अच्छा और सुंदर सी घोंसला बनाकर उसमें रहती थी। वो सबसे स्नेहपूर्ण और प्यार से रहती थी। उसी जंगल में तूतू बोल के एक तोता रहता था। वह ताड़ के पेड़ की छाल को उसका घर बनाकर रहती थी। उसके घर के सामने ही एक बड़ा पेड़ के ऊपर लोहे की तार और लकड़ी से बनाए हुए घोंसले में एक कौवा रहता था। कुछ दिन बाद गोरी उसके सुंदर सी घोंसले में रखे अंडे छोटे छोटे बच्चे हुए। मैं तुम्हें देख के बहुत खुश हूँ। ये बारिश का मौसम जाने के बाद आपके पापा आएंगे, तब तक तुम अच्छे से खाना खाकर बड़े हो जाओ। बोल के खुशी खुशी बच्चों को खाने लाने चली जाती है। बीच में तूतू नजर आती है। क्या बात है गोरी, आज बहुत खुश लग रही हो। हाँ तूतू, मेरे 4 बच्चे हुए, उनको खाना लाने जंगल में जा रही हूँ। ठीक है, जा जा, यह बारिश का मौसम है, तुम्हारे बच्चे फिर बारिश में भीग जाएंगे। सही बोली तूतू, मैं तुम्हें बाद में मिलूंगी। बोल के गोरी खाना लाने उड़ जाती है। तूतू को जाते रास्ते में कौवा बुलाता है, तोतो तोतो। कौवा तोते को बुलाता है। तब तोता इधर उधर देखने लगता है। तूतू इधर देखना। तोता कौवे के पास जाता है। क्या है तूतू, गोरी खुशी खुशी तुमसे क्या बोल रही थी? ईर्ष्या की बुद्धि से तोता ने ये कहा, हाँ, उस गोरी मेम साहब को 4 सुंदर बच्चे हुए बोली। उनको खाने के लिए खाना कहाँ मिलेगा पूछ रही थी। मैंने एक जगह बोला, लेकिन गोरी ने वो जगह का खाना तुम और कौवे खा सकते हैं, हम नहीं बोल रही थी। ये सब उथल पुथल और झूठी बातें गोरी के बारे में कौवे को बोलने लगी। ये सब बातें सुनकर कौवे को गुस्सा आता है। गोरी कितना घमंडी है, इतना ही नहीं और भी बातें बोली। क्या बोली? तुम सब ताड़ के पेड़ की छाल और लोहे की तार और लकड़ियों से बने घोंसले में रहते हो। मेरा तो सुंदर सा घर है और मेरे लौटने तक घर की देखभाल करना बोली। ये घमंडी गोरी को अच्छा सबक सिखाना पड़ेगा। उसके सुंदर सा घर देखकर हमारा अपमान करेगी क्या? और तोता और कौवा मिलकर गोरी के घर जाते हैं। कौवा, अभी हम गोरी का घर तोड़ने का प्लान ही है ना? उसका घर तोड़ के हमको क्या मिलेगा? वह फिर 1 हफ्ते में सुंदर सा घर बनाएगी। फिर अब हम क्या करेंगे? वो गोरी आने तक उसके बच्चों को मार डालेंगे, परंतु हमारे ऊपर नहीं आना। कल परसों गोरी का पति आएगा तो घर में बच्चे नहीं रहेंगे, तो गोरी को उसका पति छोड़ देगा और वो तब अकेली हो जाएगी और रोने लगेगी। बोलकर कौवे ने गोरी के 4 बच्चों को घोंसले से नीचे गिरा देती है, मगर उसमें से एक बच्चा पत्थर के ऊपर गिरकर फिसलकर नीचे गिर जाती है। उससे उसका एक पैर टूट जाता है। उससे वो रोने लगती है। माँ, माँ, मेरा पैर बोल के चिल्लाती है। इस राक्षस आनंद से कौवा और तोता उधर से चले